बाइक हॉर्न बनाएंगे सबसे पहली बात। दूसरे नंबर पर आपने चैनल पर विजिट किया SSB एक्सपेरिमेंट। और तीसरी बात, जल्दी से सब्सक्राइब कर लो। चौथी और मेन बात, काफ़ी आसानी से ये प्रोजेक्ट बन जाएगा आपके घर में ही। तो अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो क्या देख रहे हो। 500 सब्सक्राइब कब के क्रॉस हो चुके हैं, अभी जल्दी से जल्दी और 500 करा दो, ठीक है। और जिससे कि हमारा 1K कंप्लीट हो जाए, बढ़िया बढ़िया आपको प्रोजेक्ट देखने को मिले और आपकी बाकी सपोर्ट चाहिए और कुछ नहीं। क्योंकि अगर आप हमारे साथ हो ना तो आप कुछ भी कर सकते हैं, हम कुछ भी। सो प्लीज़ जल्दी से जल्दी चैनल सब्सक्राइब कर लो अगर पहली बार आए हो तो प्रोजेक्ट है एक बाइक हॉर्न का, जो कि आपने कहीं नहीं देखा होगा। एक इस प्रकार का हम बाइक हॉर्न बनाने हैं, जो कि एक मतलब काफ़ी मतलब आप कह सकते हो काफ़ी छोटा साइज़ है, काफ़ी बढ़िया इसकी आवाज़ है। यूज़ हमने स्पीकर किया, अगर ट्विटर यूज़ करते हो इसमें तो और भी बढ़िया हो जाएगी। जो कि हमें वॉइस आउटपुट चाहिए तो हम स्पीकर का ही यूज़ कर रहे हैं, क्योंकि मेरे पास सभी स्पीकर अवेलेबल था। और बाकी आपको इसकी मेकिंग तो आगे वीडियो में देखने को मिल जाएगी। अभी आ रही है हमारी होली, ठीक है ना। होली का जहाँ जो भी आप कहते हो, होली कह देता हूँ मैं। तो उसमें क्या होता है कि काफ़ी गैजेट्स आते हैं। तो आज की वीडियो में हम तो नहीं, लेकिन आने वाली वीडियोस में अगर हम हो सके करेंगे यार, हो सके क्या, हम जरूर होली स्पेशल प्रोजेक्ट लेकर आने वाले हैं। अगर आपको भी चाहिए तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। बाकी आपकी मर्जी। आपको भाई काफ़ी प्यार करता है, आपको अपनी फैमिली से काफ़ी प्यार करता है। 500 की जो हो चुकी है, और आप अपने भाई से कितना प्यार करते हो जे प्लीज़ दिखा देना 500 और कंप्लीट करके। तो वैसे तो अभी काफ़ी मतलब चैनल को बूस्ट मिला है, धीरे धीरे खुद ही बढ़ रहे हैं सब्सक्राइब, मुझे कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी। तो मैं बस अपना फुल फोकस कर रहा हूँ अपनी वीडियोस बनाने में। सो प्लीज़ सपोर्ट इट। तो जैसे कि आपको सब कुछ पता चल गया, तो अभी चलते हैं अपने प्रोजेक्ट के लिए। सबसे पहले मैं कुछ आपको सामान दिखा देना चाहता हूँ। सबसे पहले मैं ये स्पीकर का यूज़ करूँगा, जो कि मुझे इस टाइम बढ़िया लगा है और काफ़ी छोटा साइज़ है, जो कि आवाज़ भी काफ़ी बढ़िया दे देता है। आपको अगर ये स्पीकर का साइज़ देखना है 3 इंच या 2 इंच का होगा लगभग, तो आप यूज़ कर सकते हो बड़े आराम से, ये आपको मिल जाएगा मार्केट में। और सबसे बढ़िया बात, ये काफ़ी सस्ता है। दूसरी बात ये एक मैं बैटरी ले रहा हूँ विद क्लम्प यानी कि इसका होल्डर होता है ऊपर, क्लम्प उसे कह देते हैं। एक बॉक्स ले रहा हूँ जो कि आपको दिखा दिया, इसमें सब कुछ फिट कर देंगे। और ये रहा मेन चीज़। तो यहाँ पर एक ट्यून बोर्ड का यूज़ कर रहा हूँ, जो कि मैंने पुराने गन वाली खिलौने से निकाला है। टॉय था गन का, तो उसमें से निकाल रहा है। अगर आपको बाज़ार में मिल जाएगा, आसानी से मिल जाएगा। अगर आप ये स्क्रीनशॉट ले लो इसका, बाज़ार में कहीं ढूंढ लेना, यहाँ पर मदरबोर्ड बिकते हो तो आसानी से मिल जाएगा। ये बात नहीं पी है इसमें, क्योंकि ऐसे मदरबोर्ड जो हैं वो डोरबेल में भी यूज़ होते हैं और काफ़ी जगह पर यूज़ होते हैं। सब कुछ इस पर पीछे प्रिंट हुआ है, तो ऐसे इसके कनेक्शन कर देंगे। दूसरी बात, अगर आपको ये मतलब लोकल मार्केट में आप पता कर लेना, काफ़ी सस्ता मिल जाएगा, लगभग 30 रुपये के अंदर अंदर मिल जाएगा। अगर नहीं मिलता तो प्लीज़ अमेज़ोन ऑनलाइन सर्च कर लेना, आसानी से मिल जाएगा। नहीं तो यार खिलौना ले लेना एक, ठीक है ना, सस्ते वाला। जो कि आप मोबाइल देखते हो, होते हैं ना मोबाइल जिसमें गाने बजते हैं पीछे, टोए वाले, तो उसमें से निकाल लेना। टोए वाले जो मोबाइल होते हैं, यानी कि कोई इस तरीके का आप ले लेना टोए, जिसमें मदरबोर्ड ऐसा यूज़ किया गया हो, या फिर डोरबेल, तो आसानी से आपको मिल जाएगा। और सबसे बढ़िया बात ये है कि जो काफ़ी ज़्यादा लाउड आवाज़ फेंकते हैं ऐसे मदरबोर्ड, सब कुछ उसमें प्रिंट होता है, ट्यून्स होती हैं, सब कुछ। तो ये एक हम हॉर्न नहीं कहेंगे, इसको हूटर कहेंगे। हूटर हमारे यहाँ हूटर कह देते हैं, मैं इसको हूटर कहूँगा। और जल्दी से जैसे प्रिंट हुआ है वैसे ही इसको हम कनेक्शन कर देते हैं, और फिर मैं आपको दिखाता हूँ आगे क्या करना है। तो तब तक के लिए शायद मैं अपनी चोंच बंद कर सकता हूँ, लेकिन नहीं भाई, मैं नहीं करूँगा। क्योंकि अगर मैं अपनी चोंच बंद कर दूँ तो आपको काफ़ी मतलब अकेलापन महसूस होगा। आपको नहीं होगा तो मुझे होगा, क्योंकि मैं अपनी फैमिली से दूर नहीं रह सकता यार। मुझे इतनी खुशी हो रही है कि मैं आप मुझे इतना प्यार करते हो यार, इतने बढ़िया मुझे आप सपोर्ट दे रहे हो ना। आई लव यू गाइज़। तो जो भी कमेंट करता है मैं उसको रिप्लाई करता हूँ, ये बात नहीं कि मैं नहीं करता। तो यहाँ पर मैंने 2 वायर्स निकाल लिए हैं, जो कि स्विच की हैं, आसानी से आप निकाल लेना। तो अभी इसको बाहर निकाल लेते हैं। ये स्विच वाली वायर, जो कि हम जैसे इन दोनों को आपस में मिलाएंगे तो ये हमारा ट्यून बोर्ड चलना स्टार्ट हो जाएगा, यानी कि स्पीकर में आवाज़ हो। सब कुछ करके दिखाऊंगा, साइकिल में लगा कर भी दिखाऊंगा। वीडियो में बस बने तो रहो। आपको तो भागने की जल्दी है, भागना क्या हूँ, आपका भाई है तो भागना क्यों, है ना।
तो देखिए सब्सक्राइब कंप्लीट हो रहे हैं। आप अगर सपोर्ट करना चाहते हो, सब्सक्राइब नहीं किया तो वो कर सकते हो। दूसरी बात, वीडियो फुल देख के मेरा वॉच टाइम भी कंप्लीट करा देना प्लीज़। मैं चाहूँ तो इसका कैप लगा सकता हूँ इस डब्बे का ऊपर, लेकिन नहीं, मैं इसको ऐसे ही रहने देता हूँ। थोड़ा बढ़िया अभी चल रहा है, तो चलिए मैं आपको इसकी आवाज़ दिखा देता हूँ।